एक गांव के बाजार में एक हरा तोता अपनी छोटी सी लैपटॉप और मोबाइल की दुकान खोलता है। दुकान के बोर्ड पर लिखा होता है, तोता टेक्नोलॉजी, सब ठीक कर देंगे। गांव वाले हैरान होकर आते हैं। एक किसान टूटा हुआ मोबाइल देता है, तोता चोंच से स्क्रीन ठीक कर देता है। कोई बच्चा पुराना लैपटॉप लाता है, तोता अपने नन्हे पंखों से बटन दबाकर उसे चमका देता है। सब लोग हैरान होकर ताली बजाते हैं और कहते हैं, वाह, तोता इंजीनियर है। तोता हंसते हुए चश्मा पहनता है और बोलता है, लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना, वरना वाईफाई बंद कर दूंगा।